दोस्तों, टोटल सॉल्यूशन मिलन में आप लोगों का फिर से एक बार स्वागत है। तो दोस्तों, आज का वीडियो एक गिरी नारो वायरलेस माइक के ऊपर है दोस्तों। और इसके ऊपर देखिए मॉडल नंबर लिखा हुआ है MB11 MB11S। तो इसके साथ दो माइक्रोफोन मिलता है दोस्तों, और एक वायरलेस जो डिवाइस है दोस्तों वो मिलता है। ये देखिए, इसको फ़ोन के साथ कनेक्ट करना पड़ता है और उसके बाद OTG ऑन करना पड़ता है। और तो उसको हम बाद में दिखाएंगे। और अभी इसके बॉक्स के अंदर हम देख लेते हैं बॉक्स के अंदर क्या रहता है दोस्तों। तो बॉक्स के अंदर ये देखिए दोस्तों, एक चार्जिंग केबल और जो है सी टाइप का एक सॉकेट और बी टाइप का एक सॉकेट दिख रहा है। अभी ये माइक में जो प्रॉब्लम है दोस्तों, ये इस प्रॉब्लम को हम ठीक करेंगे। तो ये माइक एकदम बिल्कुल चल नहीं रहा है। तो माइक में प्रॉब्लम हो रहा है। तो इसका जो माइक है दोस्तों वो शायद ख़राब हो गया। तो उसको हम देखेंगे। तो इसलिए इसको नाइफ की मदद से हम खोल लेते हैं। इसका बॉडी जो है दोस्तों, इसमें लॉक बना हुआ है चारों साइड से। नाइफ के मदद से हम आहिस्ता आहिस्ता करके इसको खोल लेंगे। तो ये देखिए, थोड़ा थोड़ा करके प्रेशर करने से ये खुल जाएगा। तो ये देखिए, इसके अंदर हम गौर से देखेंगे तो छोटा सा एक माइक दिखता है दोस्तों। लेकिन ये जो माइक है दोस्तों, थोड़ा इसका क्वालिटी बहुत ही अच्छा है। बाहर में जो माइक मिलता है दोस्तों उससे बहुत ही अच्छा है। तो ये माइक ख़राब हो गया तो हम क्या करेंगे इसमें, देखिए बहुत तरह के माइक जो है मिलता है। ये जो माइक हम दिखा रहे हैं ये कंडेंसर माइक है। तो ये तो लगाने की जगह नहीं है दोस्तों, ये बहुत ज़्यादा साउंड को कैच करता है। और अभी जो देखेंगे हम दूसरा, ये देखिए जो चालू माल दिखता है जो कि चाइना का आता है। छोटा वाला जो चाइना फ़ोन में लगता है, छोटा वाला माइक। तो ऐसे ही माइक यूज किया है लेकिन क्वालिटी इसका बढ़िया है दोस्तों। तो हम नॉर्मल जो माइक है दोस्तों उसको ही लगा के हम चेक करेंगे। अगर साउंड क्वालिटी अच्छा रहता है तो ठीक है, नहीं तो दूसरा माइक हमको लगाना पड़ेगा। तो ये देखिए, माइक को हमने खोल लिया है। अभी माइक का जो वायर रहता है दोस्तों उसमें नेगेटिव और पॉजिटिव रहता है। और माइक को आप चेक करोगे तो उसमें आपको 15 से करीब 1500 के करीब जो है वैल्यू दिखाना चाहिए, जो कि 750 से। तो ये देखिए 1300 जो है 40 के करीब दिखा रहा है दोस्तों। और हम नया एक माइक ले लेंगे, इसका वैल्यू हम चेक करेंगे। तो इसमें देखेंगे कितना वैल्यू आ रहा है। तो ये देखिए, इसमें लगभग 1120 जो है वैल्यू दिखा रहा है दोस्तों। तो थोड़ा सा कम दिखा रहा है उससे। तो हो सकता है वैल्यू के कारण आपका साउंड क्वालिटी भी कम ज़्यादा हो। लेकिन इसको लगाने के बाद ही हमको पता चलेगा जब इससे हम रिकॉर्डिंग करेंगे। तो ये देखिए, इसका जो वायर है दोस्तों इसको अभी हमको सोल्व करना पड़ेगा, क्योंकि इस माइक का वायर बहुत ही छोटा है। तो इसलिए हम पहले वाला जो माइक का वायर है दोस्तों उसके साथ इस वायर को हम सोल्व कर रहे हैं। और उसके बाद जो है हम टेप कर देंगे दोनों वायर को, आपस में ना वो टच हो जाए। तो ये देखिए, बहुत ही पतला था वायर है दोस्तों, इसलिए इसको सोल्व करने में थोड़ा सा मुश्किल हो रहा है। तो ये देखिए, अभी इसको हम सोल्व कर दिया। अभी इसको टेप कर देंगे। और दोस्तों, मेरे चैनल का वीडियो अगर आप लोगों को अच्छा लगता है तो जरूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, नोटिफिकेशन बेल आइकन को दबा दीजिए नया नया वीडियो के नोटिफिकेशन पाने के लिए। और दोस्तों, वीडियो के ऊपर आई बटन शो करेगा, वही पे क्लिक करके आप मेरा वीडियो देख सकते हो। वीडियो के एंड में जो एंड स्क्रीन आएगा वहीं पे भी क्लिक करके आप मेरा वीडियो देख सकते हो। और
मेरा चैनल का प्लेलिस्ट में जाके आप ढेर सारा वीडियो है, बहुत सारा डिवाइस के ऊपर, उसको आप देख सकते हो और उससे लाभ उठा सकते हो दोस्तों। सब्सक्रिप्शन बिल्कुल फ्री है दोस्तों, सब्सक्राइब करने से आपका जो है कोई भी पैसा नहीं लगता है। और वीडियो अच्छा लगे तो ज़रूर लाइक करना। तो ये देखिए हमने माइक को तो इसमें सेट कर दिया है दोस्तों। ये देखिए ऐसे करके ऊपर में थोड़ा सा जगह है दोस्तों, उसके अंदर जो है ये सेट हो जाता है माइक। और उसके बाद वायर को हम ट्विजर के मदद से सही से अंदर बैठा देंगे। और दोस्तों इस माइक से हम एक वीडियो बनाएंगे और उससे पता चल जाएगा कि इसका क्वालिटी कितना अच्छा है जो माइक हमने लगाया है। नहीं तो बाद में हम इसको चेंज कर देंगे। तो एक वीडियो बनाएंगे हम, तो उसके बाद आप लोग ज़रूर कमेंट करके बताना हमको कि इसका साउंड क्वालिटी कैसा है। उसके बाद हम इसका माइक जो है दोस्तों उसको हम चेंज करके भी देखेंगे। तो ये देखिए हमने इसको सेट कर दिया है। तो ये जो नॉर्मल माइक मिलता है दोस्तों, यही माइक हमने यूज़ किया है। इसका दाम भी बहुत ही कम है। आपको इसका जो माइक है दोस्तों 100 रुपया के अंदर मिल जाएगा, इसका जो पता मिलता है। तो ये देखिए अभी इस डिवाइस को फ़ोन में कनेक्ट करना पड़ता है। तो ये देखिए फ़ोन में हमने जहाँ पे चार्जिंग केबल लगता है वहीं पे हमने इसको लगा दिया है। और उसके बाद जो है इसका जो सेटिंग में जाएंगे, उसके बाद जो है हमने ओटीजी को ऑन करना है। बस ये देखिए ओटीजी को ऑन कर दिया। अभी माइक को दबाने से माइक ऑन हो जाएगा दोस्तों। ये देखिए इसमें जो है लाइट ग्लो करने लगा। अब दोस्तों इसमें साउंड क्वालिटी थोड़ा चेंज होता है। इसका जो बटन रहता है दोस्तों उसको 3 बार 4 बार आप दबाओगे तो कंटिन्यू उसको दबाने से इसमें देखिए जो रहता है इको का भी साउंड आता है। ये देखिए हमने इसको 4 बार दबा दिया तो इसमें इको का साउंड जो है एक्टिवेट हो गया। अभी इसको रिकॉर्डिंग करने से इको का साउंड आएगा। और नॉर्मली 1 2 बार दबाने से जो है नॉर्मल साउंड जो रहता है दोस्तों वो साउंड आता है। तो ये देखिए तो बहुत ही अच्छा क्वालिटी का ये माइक है। आपका लगभग काम चल जाएगा। तो ओके, थैंक यू वॉचिंग माय वीडियो।